जय श्री राधे राधे। आज हम आए हैं वंशीवट। ये वो वंशीवट है जहाँ पर ठाकुर जी ने वंशी सुनाई थी सभी गोपियों को, और अपनी शक्ति से उन्होंने यहाँ पर बहुत सारे कृष्ण और बहुत सारी गोपी जी को प्रकट किया था और उन्हीं के साथ रास रचाया था। तब भोले बाबा गोपी बनकर यहाँ पर आए थे। और आप देख रहे हैं सामने पेड़, जहाँ पर वंशी की आवाज़ आज भी सुनाई देती है। बस आपके अंदर भाव होना चाहिए। और हम दर्शन करेंगे सारे ठाकुर जी को, पहले प्रणाम करेंगे धरती पर। और सभी ठाकुर जी के बहुत सुंदर, आज एकादशी है तो पीले वस्त्र पहना रखे हैं। और यहाँ पर बहुत ही मतलब एक तरह से वन है, ये बहुत अच्छी स्थल है। और आज हमें एकादशी पर यहाँ पर शिकार करने का भी अवसर प्राप्त हुआ। और आप जब भी आइए तो भांडीरवार और वंशीवट ज़रूर आइएगा। सब्सक्राइब कीजिए मेरे पेज को। जय